वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो आज आने सिंह इंट्रो करेंगे लोग। अरे लो ना लो। आज मेरा बर्थडे है। अरे ठीक से बोला बर्थडे आज मेरा बर्थडे है, इसलिए आज हम लोग टाइम पास करते हैं यार। टाइम पास काय साले का है। एक मिनट भैया, एक मिनट। हम दोनों के दिमाग में कुछ अलग ही चल रहा है। हाँ, तो मैं आपको एक सीक्रेट बात बता रही थी जो कि मैं भैया को नहीं बता सकती। देखते क्या कर रहे हैं। ये क्या भाई तो मैं फ्री फायर खेल रहा हूँ यार, बड़े दिन हो गए यार मेरे को खेले हुए। भाई? ये क्या है? ये क्या है? ये क्या है? बंदूक से खेलते तुम्हारे बस का नहीं है। परफेक्ट। लो मारो बंदूक को। भाई एकदम मस्त। मजा नहीं आया। मजा नहीं आ रहा है। एकदम बढ़िया। तो आज हम लोग बालकनी में हैं और टाइम पास कर रहे हैं। ये देखो मेरा ब्रेसलेट। लेट्स सी अब भैया कैसा खेल रहे हैं। अभी भाई मैं मरने वाला हूँ यार, प्लीज मदद कर दो, मदद कर। ओए नूबड़े, अबे नूबड़े। नूब तो आप हो। गुड जॉब, वेरी गुड। मर रहा है तू, बहुत अच्छा है यार, लाजवाब है। देखो इस बंदे को कैसे भाग रहे हैं नूबड़ा। हट, देख रहे हो इसको? हाँ ठीक है, रिवाइव दे रहा है मेरे को। अब जल्दी यहाँ पे जाके मेडिकेट मार लेता हूँ। भैया नूब है ना, इसलिए दूसरों को भी नूब ही कह रहा है। ओहो मैंने सुन लिया। नहीं। भाग। भाई ये क्या है? फ्री फायर। जीत गया यार मैं, देखो डांस कर रहा हूँ। ये क्या है? फ्री फायर फायर ब्ला ब्ला ब्ला। मैं डांस कर रहा था। कई साले का। हाँ अब बोलो। कई साले का है, कर लो। सही बोला मैंने। क्या बोला? कर लो, एकदम सही बोल रहा हूँ मैं। तुम पागल हो। लड़कियों से पंगा नहीं लेने का। लेने का। इधर दिखाओ, कैमरा इधर घुमा। भाई जो भी पॉइंट्स दिख रहा है प्लीज लाइक करो इस वीडियो को, सब्सक्राइब करो एंड भाई गेम प्ले देखो। आग अपने तरफ देख लो। गर्ल्स को भी दिखाना चाहिए कुछ। बॉयज की और गर्ल्स प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो। अरे भाई मैंने लाइक सब्सक्राइब दोनों बोल दिया है। और जिनको बॉय और गर्ल दोनों पसंद है वो कमेंट करो। सबसे बढ़िया कहा, इतना बढ़िया तो कोई कह नहीं सकता। जितना भैया कह रहे हैं। अगर भैया इस पूरे वीडियो को देखेंगे तो आपको अगर ये सीक्रेट बात जाननी है तो आप भी मेरे वीडियो को पूरा देख सकते हो। चलो पापा भी एंटर कर रहे हैं। आइए, आपका स्वागत है। बहन जी का शक्ल देख रहे थे पहले। हेलो गाइस, व्हाट्सअप। और ये पापा जी बस बगल में उसके। तो हाँ, जब हम होम टूर करा के आता है तो पहले हेलो गाइस ये हमारा घर है। तो फिर ये मेरा कमरा, मेरे कमरे से आगे ही जा सकते। सॉरी। चलो ये गुब्बारा लेता है। पार्ट्स एंड शॉट। भाई मैं भी खेला पार्ट्स एंड शॉट है। अब तो फ्री फायर पता नहीं ब्ला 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 और पता नहीं क्या खेल। अब हम लोग भैया को देख के आते हैं कैसा खेल रहे हैं। कैसे एकदम भाई मार दिया मैंने सबको। डांस करते हैं चलो। डिंग चक टक डिंग चक। मेरा ही नाम आ रहा है भाई फ्री फायर में। मैं एकदम प्रो बन गया हूँ। एक्चुअली प्रो बन सुना तो मैं सब कुछ सुन रहा हूँ। नो जरूरत। अच्छा बताना जरा क्या बोले। बोलियो भैया ये नूब है। अच्छा आपको ये नहीं कह रही? यही कह रही हूँ। नहीं ये नहीं कह रही। यही कह रही हूँ, मैंने देखा है। वीडियो में देखा नहीं, मैंने सुना है। वीडियो में देख रहा, फिर समझ आएगा। बाकी भैया जब वीडियो देखेगा फिर पता चलेगा कि मैंने उनको क्या क्या कहा है। आपका बर्ड सिपरी दौप ब्ला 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 हो बंद हो जाएगा तो मैं अपनी होम टूर करा रही हूँ। होम टूर नहीं मतलब बालकनी टूर। तो ये देखो ये हमारा पार्क है और यहाँ पार्टी हो रही है। ओ भाई इसकी तो ये पता नहीं किसकी पतंग बहुत जोर से अटकी हुई है। अरे पतंग कहाँ पे है? पतंग गायब।
बोरी बोरी। चलो आज भैया को खेलते हुए देखते हैं दोबारा से। चलो भाई, ये देखो मर गया। मैंने बहुत बंदे को मारा अभी। देख लो मेरा नाम अभी टॉप पे ही है, RX बॉम्ब। अरे भाई किसी ने मारा किसी को। RX बॉम्ब, ये खुद बॉम्ब होंगे ना। बॉम्ब इसलिए तो सबको मार रहा हूँ। चलो अपने दूसरे भैया के पास चलता है, वो देखते हैं वो क्या कर रहे हैं। हाँ वो भी टीवी देख रहे होंगे। सो आ गए हम लोग। ये रहे हमारे दूसरे भैया यहाँ बैठे हुए। और ये मम्मी की टीम, गेस करो मेरी मम्मी कौन सी है। और यहाँ पे एक सस्ता सा मंदिर और बाकी हम लोग टाइम पास कर रहे हैं। खैर अब मेरे ड्रेस को 10 आउट ऑफ कितना रेट करोगे बताना। 10 आउट ऑफ 0 0 एकदम 0 भाई, 0 लाइक करो। ओए इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। क्या ठंडी कर रही है? आज हम भी रोस्ट करते हैं। इधर आओ। नहीं, गर्ल्स को भी रोस्ट करना चाहिए कभी। और जो लोग बॉयज़ को रोस्ट करना चाहते, जो गर्ल्स बॉयज़ को रोस्ट करना चाहते, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। अरे यार इधर आना तू। सुन अभी इसके रोस्ट करता हूँ। देखो ये फालतू का मेकअप करके आती है, पता नहीं भूत मेकअप कुछ किया भी नहीं हुआ। वाओ, मेरे को लग रही है तूने मेकअप किया क्योंकि तो भूत है। एक शब्द भी बोला है ना। अरे इनको गर्ल्स की पावर अच्छी नहीं, सब मन नहीं आती। तो ये व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं क्योंकि व्लॉग 7 मिनट का पहले से हो चुका है। और बाकी मैं अगला मिनी व्लॉग कब डालूँ, मिनी व्लॉग भी बहुत बड़ा व्लॉग कब डालूँ। अभी व्लॉग खत्म नहीं हुआ है, अभी कंटिन्यू खेलेंगे भाई। अभी मैं खेल रहा हूँ तो खेलेंगे तो क्या मैं नाचूं? हाँ नाचो। तुम ऐड कर दो भाई। मैं कहना चाहता हूँ भाई, प्लीज लाइक करो, सब्सक्राइब करो यार चैनल को प्लीज यार, प्लीज गर्ल्स। पहुंचने वाले हैं 10 सब्सक्राइबर्स के, प्लीज यार कर दो। क्या अभी तो 3 सब्सक्राइबर्स भी हुए हैं, 4 सब्सक्राइबर्स। भैया यार प्लीज तुम लोग सब्सक्राइब करो। चलो तुम्हारे तो सब्सक्राइब करते हैं, तुम उसके चैनल को सब्सक्राइब करती हो लेकिन वो तुम्हें सब्सक्राइब करते हैं। ये लोग सब्सक्राइब करके दिखाते दिए बट ये है बहुत आगे। तो चलो इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। बाय।